नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है एक और नई अमेजिंग वीडियो में। और आज की इस वीडियो में मैं कंपैरिजन करने वाला हूँ TG113 और A005 ब्लूटूथ स्पीकर का। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि मैं इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ कि कैसे है ये दोनों स्पीकर और कौन है इन दोनों में से बेस्ट। तो चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम इन दोनों स्पीकर्स की अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। इन दोनों स्पीकर्स की जो अनबॉक्सिंग का एक्सपीरियंस है वो काफ़ी सेम और सिंपल है। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे पास TG113 ग्रे कलर में अवेलेबल है और A005 रेड कलर में अवेलेबल है। ये दोनों कलर देखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और हमको इसके साथ USB टू माइक्रो USB केबल देखने के लिए मिल जाती है इन दोनों स्पीकर्स को चार्ज करने के लिए। और इन दोनों स्पीकर्स की बैटरी लाइफ भी लगभग सेम है। और दोस्तों, अगर हम स्पीकर्स की बात करें तो हमको A005 में सिंगल स्पीकर और TG113 में डुअल स्पीकर देखने के लिए मिल जाता है। और हमको A005 ब्लूटूथ स्पीकर में मेटल स्पीकर ग्रिल देखने के लिए मिल जाती है जो कि इसके लुक को और भी बढ़िया बना देती है। और इसी के ऊपर हमको पावर ऑन ऑफ बटन, वॉल्यूम अप एंड डाउन, मोड को चेंज करने के लिए और RGB लाइट को चेंज करने के लिए बटन मिल जाते हैं। और इसी के पीछे हमको USB पोर्ट, मेमोरी कार्ड स्लॉट और चार्जिंग पोर्ट भी देखने के लिए मिल जाता है। और इस स्पीकर के दोनों साइड में हमको बेस बूस्टर भी देखने के लिए मिल जाते हैं। और दोस्तों, हमको TG113 के ऊपर ये क्लॉथ देखने के लिए मिल जाता है। और इस स्पीकर के ऊपर हमको पावर ऑन ऑफ के लिए, वॉल्यूम अप एंड डाउन के लिए, प्ले पॉज के लिए और मोड को चेंज करने के लिए भी बटन मिल जाते हैं। और इसी के नीचे हमको इस वाले सेक्शन में USB पोर्ट, मेमोरी कार्ड स्लॉट, चार्जिंग पोर्ट और ऑक्स पोर्ट देखने के लिए भी मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इन दोनों स्पीकर्स को एक बार ऑन करके भी देख लेते हैं। Bluetooth mode. Bluetooth mode. तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं A005 में RGB लाइट ऑन हो चुकी है और ये देखने में भी काफ़ी अच्छी लग रही है। लेकिन दोस्तों, हमको TG113 में कोई भी RGB लाइट देखने के लिए नहीं मिलती। तो चलिए दोस्तों, अब इनकी मेन टेस्ट की बारी भी आ चुकी है इनके स्पीकर्स की। अब हम उनको भी टेस्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपने सुना, TG113 और A005 की जो साउंड क्वालिटी है वो लगभग सेम है। लेकिन भले ही A005 में सिंगल स्पीकर हो, मुझे उसकी साउंड क्वालिटी थोड़ी सी अच्छी लगी TG113 से। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको इन दोनों में से कौन सा स्पीकर अच्छा लगा हमें कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी से इसे लाइक कर दो। और अगर आपका कोई सुझाव है तब भी आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। और अगर आपने अभी तक मैं इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ।